नाजरीन, मौसम बदलने के साथ ही खांसी की बीमारी आम हो जाती है। आज हम आपको खांसी का कुदरती शरबत बनाने के बारे में बताएंगे। इसके लिए आपको चाहिए कि एक लीमू को पानी में 10 मिनट तक उबालें। इसका जूस निकालकर एक गिलास में डालें। इसमें 2 चम्मच ग्लिसरीन डालकर अच्छी तरह हिलाएं। 2 चम्मच शहद डालें और गिलास को पानी से भर लें। लीजिए, खांसी का कुदरती शरबत तैयार है। गले की खराबी में होने वाली खांसी के दौरान 5 दिन तक 2 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अफाका होगा।